सुपर सपोर्ट में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करेंगे कि टाइपिंग कीबोर्ड किस प्रकार का होना चाहिए। अगर आप जूनियर स्टैंड की तैयारी कर रहे हैं और टाइपिंग एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं तो कीबोर्ड किस प्रकार का हो, इस पे आज हम बात करेंगे। दोस्तों ये कीबोर्ड आपको दिख रहा होगा, ये कीबोर्ड डेल का है और ये बहुत ही सिंपल कीबोर्ड है। इसमें आपको ये मल्टीमीडिया कीबोर्ड नहीं है और इस कीबोर्ड से आप इस तरह का कीबोर्ड अगर आपके पास है तो इस तरह के कीबोर्ड से आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। दोस्तों ये बहुत ही सिंपल कीबोर्ड आपको दिख रहा होगा, ये डेल का लोगो दिख रहा होगा। ये डेल कंपनी का कीबोर्ड है और ये बहुत पुराना कीबोर्ड है, लगभग 8 साल पुराना कीबोर्ड है। वर्तमान में डेल का बहुत और भी अच्छे क्वालिटी में आ गया है। तो दोस्तों ये सिंपल आप देख सकते हैं, ये कीबोर्ड मैं इसलिए आपको दिखा रहा हूँ, ऑफिस का कीबोर्ड इसलिए दिखा रहा हूँ क्योंकि इसी कीबोर्ड से मैंने प्रैक्टिस किया था अपने टाइपिंग का। ये मेरा पर्सनल कीबोर्ड है और इसी कीबोर्ड से मैं 6 से 7 सालों से मैं इसी कीबोर्ड से प्रैक्टिस करता आया हूँ। और यही कीबोर्ड मैं अपने ऑफिस में लगाया हूँ क्योंकि ये इस पे मेरा हाथ सेट था और ये ज़्यादा कंफर्टेबल मुझे लगता था। तो दोस्तों ये कीबोर्ड मैं इसलिए आपको दिखा रहा हूँ कि आपको टाइपिंग कई बच्चों के मन में ये क्वेश्चन रहता है कि टाइपिंग कीबोर्ड कैसा होगा एग्जामिनेशन सेंटर में, तो और किस तरह के कीबोर्ड पे आपको प्रैक्टिस करना चाहिए। तो दोस्तों ये सिंपल कीबोर्ड आप देख रहे हैं, इसमें नंबर कीज़ है लेकिन मल्टीमीडिया कीज़ नहीं है। तो कहने का मतलब ये है कि आपको ये सिंपल कीबोर्ड आप खरीद सकते हैं और डेल का खरीद सकते हैं या एचपी का खरीद सकते हैं या किसी भी ब्रांडेड कंपनी का खरीद लीजिए। दोस्तों ये मैं आपको इसलिए बार बार कह रहा हूँ कि ब्रांडेड कंपनी का खरीदिए, क्योंकि ब्रांडेड कंपनी जो होती हैं वो अच्छे कीबोर्ड होते हैं। दोस्तों इसके पहले मैं जब प्रैक्टिस करता था स्टार्टिंग में शुरू में टाइपिंग का, तो उस टाइम मेरे पास इंटेक्स का कीबोर्ड था। वो कीबोर्ड मुझे उतना कंफर्टेबल नहीं लगा क्योंकि उसका जो बटन थे, कीज़ थे, वो काफ़ी मूव करते थे टाइपिंग करते समय। तो ये मैं डेल का लाया तो उसका डेल का जो कीज़ हैं, बटन हैं, वो थोड़ा अच्छे मुझे लगे, उस पर ठोस लगे, वो ज़्यादा मूव नहीं करते थे। तो कहने का मतलब ये है कि उस पर उंगलियां मेरे ज़्यादा सेट होती थी। और मैं एचपी के कीबोर्ड भी प्रैक्टिस किया हूँ लेकिन मुझे सबसे अच्छा डेल का कीबोर्ड लगा। और दोस्तों आपको एक बात और मैं बताना चाहूँगा कि अगर जब आप कीबोर्ड खरीदें तो वायरलेस मत लीजिए, क्योंकि वायर वाला लीजिए। वायर वाले कीज़ वायरलेस कीबोर्ड से ज़्यादा अच्छे इसलिए होते हैं क्योंकि वायरलेस कीबोर्ड अक्सर उसके जो कीज़ होते हैं, बटन होते हैं, वो ज़्यादा उभरे नहीं होते हैं, बहुत ही स्लिम होते हैं, जिससे जब आप टाइपिंग करेंगे तो आपकी उंगलियों में ज़्यादा जल्दी से पेन होने लगेगा और आप प्रैक्टिस नहीं कर पाएंगे और आप ज़्यादा प्रैक्टिस नहीं कर पाएंगे। तो इसलिए मैं आपको ये उभरे बटन वाला कीबोर्ड के बारे में बता रहा हूँ। दोस्तों जब भी आप कीबोर्ड खरीदें तो उभरे बटन वाला खरीदें। कहने का मतलब ये है कि जिनका बटन थोड़ा उभरा हो। लैपटॉप का अगर आप कीबोर्ड देखे होंगे तो लैपटॉप का कीबोर्ड जो लैपटॉप में होता है वो एकदम स्लिम होता है, चिपका होता है। तो वो उस तरह का कीबोर्ड आप कतई ना लें, क्योंकि अगर वैसा कीबोर्ड आप लेंगे तो जल्दी जब टाइपिंग करेंगे, 1 घंटे टाइपिंग करेंगे, 2 घंटे टाइपिंग करेंगे तो आपकी उंगली में पेन होने लगेगा। तो जब भी आप कीबोर्ड खरीदें तो आप वो कीबोर्ड के बटन उभरे होने चाहिए। जब ज़्यादा उभरे होते हैं तो जब आप कीबोर्ड पे प्रैक्टिस करते हुए उंगलियों को बार बार मारते हैं तो आपके उंगलियों में दर्द नहीं होता है। जब आप बटन को मारेंगे तो जब भरा रहेगा तो ज़्यादा उसको स्पेस मिल जाता है बटन को नीचे जाने में, जिससे आपकी उंगलियों में दर्द नहीं होता है। और ये टाइपिंग करने वाला लड़का ही अच्छा से इस समस्या को जान सकता है। तो इसलिए जब भी आप कीबोर्ड लें तो लैपटॉप वाला स्टाइल वाला कीबोर्ड मत लें। वो देखने में तो बहुत ही आपको अच्छा लगेगा, फैशनेबल लगेगा, लेकिन वो अच्छा नहीं होता है, टाइपिंग करने के लिए एकदम अच्छा नहीं होता है। दोस्तों ये कीबोर्ड जो आपको देख रहे हैं, ये कीबोर्ड में मेरा पर्सनल कीबोर्ड है और ये मैं अपने ऑफिस में
अपना पर्सनल कीबोर्ड लगाया हूँ। इसके पहले मेरे ऑफिस में वायरलेस कीबोर्ड लगा था, वो जो लैपटॉप के वो स्लिम कीबोर्ड की जैसे था, और मुझे टाइपिंग करना रहता था ऑफिस में, तो मेरे उंगली में पेन होने लगता था, दर्द होने लगता था, जिससे मुझे बहुत दिक्कत होती थी। इसलिए मैं अपना जो पर्सनल कीबोर्ड था वो मैंने अपने ऑफिस में लगा रखा है, और इसी से मैं 7 सालों से टाइपिंग करता आया हूँ। तो इसलिए मैं आपको ये वीडियो दिखा रहा हूँ, जिससे आपको एकदम निश्चिंत हो जाएं आप, आपको कोई मन में क्वेश्चन न रहे कीबोर्ड को लेके, कीबोर्ड कैसा होना चाहिए। दोस्तों मैं ये भी बता दूं कि ये जो कीबोर्ड आप देख रहे हैं, ये कीबोर्ड इसी तरीके का सेम टू सेम कीबोर्ड आपको एग्जामिनेशन सेंटर में भी मिलेगा। तो इसलिए आप निश्चिंत होकर इसी तरह का कीबोर्ड खरीद सकते हैं। और एक बार मैं फिर आपको कहूँगा कि उभरे बटन वाला कीबोर्ड लें। स्लिम कीबोर्ड लैपटॉप का जिस तरह का मॉडल होता है बटन का स्लिम होना, उस तरीका का कीबोर्ड न लें, क्योंकि उसमें ज़्यादा ग्रिप आपको नहीं मिलेगा। ज़्यादा उसे करेंगे, उस तरह के कीबोर्ड पर प्रैक्टिस करेंगे तो उंगली में पेन होने लगेगा। और एक बात और मैं आपको बता दूं कि जब आप कीबोर्ड लें तो ये नंबर कीज जो आपको राइट साइड में दिख रहा है डेल लोगों के पास, इस तरीके का की नंबर कीज जरूर होने चाहिए आपके कीबोर्ड में। और वो बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर आप जब आप टाइपिंग करने लगे एग्जामिनेशन सेंटर में जाएंगे तो अक्सर वही कीबोर्ड आपको नंबर कीज वाले मिल जाएंगे। तो हो सकता है टाइपिंग के जो मैटर में नंबरों को भी आपको टाइप करना पड़े, तो आपका प्रैक्टिस नंबर कीज पे रहेगा, तो वहाँ पे नंबर कीज मिलेगा, तो आपको काफ़ी सुविधाएं होंगी। तो ये स्पेशल कैरेक्टर है। स्पेशल कैरेक्टर के बारे में मैं इसलिए आपको बताना चाहता हूँ कि स्पेशल कैरेक्टर आपको याद होने चाहिए, क्योंकि एग्जामिनेशन सेंटर में स्पेशल कैरेक्टर के बारे में अगर आप याद नहीं किए हैं, स्पेशल कैरेक्टर याद नहीं किए हैं, तो वहाँ आप टाइपिंग के समय में भूल जाएंगे, तो बहुत समस्या आपको हो सकती है। दोस्तों मैंने जब मेरा टाइपिंग था तो मैं एक वर्ड भूल गया था स्पेशल कैरेक्टर, तो मुझे वो मेरा एक वर्ड गलत हो गया था, एक शब्द गलत हो गया था। तो जिससे ये गलती आप न करें, तो इस कम से कम अगर जो कृतिदेव फ़ॉन्ट पे टाइपिंग करते हैं वो ज़रूर इसे स्पेशल कैरेक्टर याद कर लें। और ये जो आपको स्पेशल कैरेक्टर दिख रहे हैं 54 स्पेशल कैरेक्टर हैं, इसको आपको याद करने ही चाहिए, क्योंकि ये लगभग सभी स्पेशल कैरेक्टर हैं, इंपॉर्टेंट कैरेक्टर हैं। और दोस्तों ये मेरे नोट्स बुक का है, जब मैं टाइपिंग करता था इसको मैंने नोट किया था, और वर्तमान में इसे मैं अपने ऑफिस की दीवार में चिपकाया हूँ। तो चाहें तो आप इसे स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या नोट कर सकते हैं, और इसको आप याद कर लीजिए। और कीबोर्ड के बारे में जो मैंने आपको बताया है उसको आप ज़रूर ध्यान रखें। और जो भी आपको क्वेश्चन पूछना हो, कोई भी मन में कोई क्वेश्चन है टाइपिंग के संबंध में, तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए। और थैंक यू, धन्यवाद, वंदे मातरम।